रास्ता प्रशस्तीकरण पर आरंभ होईछि उच्छेद प्रक्रिया, जहाकु नै सोमवार उदला बजार रे चलिछि जबरदखल उच्छेद। उदला एनएससी एवं तहसील पक्षरु एही उच्छेद प्रक्रिया आरंभ होईछि। एनएससी कार्यनिर्वाही अधिकारी एवं तहसीलदार उपस्थित रहितबा बेले अप्रीतिकर परिस्थिति को नजर रखी एक प्लाटून फोर्स मुतयन कराइतला। प्राय 316 दुकान घर उच्छेद हेबा सहित सरकारी जगह जबरदखल करथिबा घरगुडी को भांगी दिया जाइछि। बर्तमान उदला मार्केट भीतर एविक्शन चलछि। एक्चुअली गवर्नमेंट रो विजन अछि जे हम रास्ता चौड़ा होबो, 4 लेन होबो। तेणु पीडब्ल्यू हमको रिक्वेशन करथिले रास्ता उच्छेद करिया पई। तो आमे नोटिस 3 थर बुलेइथिलु, माइक रे बुलेइथिलु एवं नोटिस देला परे लोक स्वमोट प्राय 80 भाग लोक निजे निजे काढ़ी नैथिले एवं आउ बर्तमान भी जो मैंने अच्छी भंगा होची से भी काढ़ी नहीं जिनपतर खाली स्ट्रक्चर गुड़ा अच्छी भंगा स्ट्रक्चर से गुड़ा बर्तमान खाली जगह गड़ा होची डेब्रिस गुड़ा उठे शिफ्टिंग करा जेहेतु लोक सब कोऑपरेट कर निजे निजे काढ़ी नहीं तेणु मुझे आशा कर गोटे 2 दिन भर सर टोटाल आम जी हिसाब होता बोधे घर केवल दुकान घर नुहे घर भी बहुत गुड़ा था तेणु टोटाल आइडेंटिफिकेशन 300 पाखापाखि होता तो समस्ते प्राय काढ़ी नहीं। एनएससी रो हीरो होंडा शोरूम टू कलिया चौक पर्यंत डिमार्केट आमर रेवेन्यू स्टाफ अलरेडी कर कलापर आम प्लान रखीचु 2 ରୁ 3 दिन भितर एनएससी स्टाफ पीडब्ल्यूडी स्टाफ आ थाना अधिकारी सागर मिसिकी से पूरा लाइनटा आम एविक्शन करवा एज पर डिमार्केशन। आपणकर दुकान घर मोर जानवर जो लिस्ट कराई पाखापाखि 350 ऊर्ध्व आप दुकान घर लिस्ट अच्छी से हिसाब से गोटा भंगा डिटेल तो मुझे जानी दुकान घर आप 350 ऊपर को लिस्टिंगटा रेवेन्यू स्टाफ कर। उदलारू दीपक मिश्र रिपोर्ट रिपोर्टर्स डे।